कोल्ड टैबलेट के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन। तो वीडियो को एंड तक देखना दोस्तों, जिससे आपको पूरी जानकारी मिल सके और सही तरीके से आप इसको अप्लाई कर सकिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं चेस्टन कोल्ड टैबलेट सिप्ला कंपनी की, ठीक है। और 10 टैबलेट का दोस्तों स्ट्रिप आती है। दाम है दोस्तों 42 रुपये दोस्तों इसका दाम है। और भी मेडिकल स्टोर पे दोस्तों आपको इजीली मिल जाएगा। अब कंपोजिशन की बात करें दोस्तों, सेट्राजिन, डिहाइड्रोक्लोराइड, फेनिलफेरामाइन हाइड्रोक्लोराइड एंड पैरासीटामोल इसमें कंपोजिशन दिया गया है। तो दोस्तों किस लिए इसका इस्तेमाल करना चाहिए, किस पर्पज़ के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर दोस्तों आपको सर्दी जुकाम हो या पूरा बॉडी में पेन हो, हरेसमेंट हो या बुखार हो, तो इसका इस्तेमाल दिया दोस्तों किया जाता है। या दोस्तों गले में खारिश हो, ठीक है, तो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हो। सिर्फ दोस्तों एडल्ट लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसकी एज 17-18 साल से ज़्यादा है वही इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। बच्चों को बिल्कुल ना दें, प्रेग्नेंट लेडीज़ हो तो भी उसका इस्तेमाल ना करें, ठीक है, तो आपके लिए बेटर रहेगा। फिर भी आप डॉक्टर से एडवाइस लेके फिर इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अब एडल्ट लोगों की डोजेज की बात करें तो आप पूरे दिन में 2 टैबलेट ले सकते हो, वो भी आफ्टर मील्स के बाद, ठीक है। खाना खाने के बाद दोस्तों आपको इस्तेमाल करना है, वो भी पूरे दिन में सिर्फ 2 टैबलेट। तो आपको बहुत ही अच्छा इफेक्टिव रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। एलर्जी वाला खांसी हो, सर्दी वाला खांसी हो, चाहे सर्दी जुकाम हो या बॉडी में हरेसमेंट हो, पूरा बॉडी दर्द करता हो, तो आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए, ठीक है। बुखार में भी आप इसके इस्तेमाल कर सकते हो, तो आपको बहुत ही अच्छा इफेक्टिव रिजल्ट मिलेगा। तो ये थे दोस्तों ऑल ओवर इन्फॉर्मेशन चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट के बारे में। वीडियो अच्छी लगे तो